अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल टेक ट्यूटोरियल्स फॉर एवरीवन। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि फार्मूला 1 रेसिंग कार जो कि मैंने डेस्कटॉप पे भी यहाँ पे लगा रखी है, ये हम प्रो सॉफ्टवेयर पे 3D में किस तरह डिज़ाइन करते हैं। तो बिना देर किए आइए स्टार्ट करते हैं। प्रो ओपन करेंगे सबसे पहले और उसको न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे 2D के लिए स्केच, 3D के लिए पार्ट और इसी तरह दूसरे भी आइटम्स मौजूद हैं जिसमें हम डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। तो हमारे पास फाइल का नाम यहाँ पे F1_ कार लिख लेते हैं। इसमें हमारे पास स्पेसेस एक्सेप्टेबल नहीं होते तो हम इसमें स्पेसेस नहीं लगाएंगे। ओके प्रेस करेंगे। अब हमारे पास यूनिट्स आ गए, मिलीमीटर्स, इंचेस, पाउंड्स, जो भी हमारे पास सिस्टम हो तो हम ये सेलेक्ट कर लेते हैं। मोस्टली ये यूज़ होता है, ऐसा है स्टैंडर्ड। ओके प्रेस करेंगे। अब हमारे पास ये स्क्रीन आएगी जिसमें हमारे पास ये 3 प्लेन्स मौजूद हैं। बेसिकली इसका जो है बेसिक इंट्रोडक्शन और बेसिक ट्यूटोरियल वीडियोस आप यहाँ पे आई आइकॉन आपको नज़र आ रहा होगा, तो वो वीडियोस भी मौजूद हैं जिनमें आप इनकी बेसिक्स भी सीख सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको कैरी ऑन करके आगे आऊँगा कि हम इन प्लेन में से किसी एक प्लेन पे एक स्केच बनाएंगे जिसकी हम स्टार्टिंग करेंगे इस कार की डिज़ाइनिंग करना। तो सबसे पहले हम इसका जो है फ्रंट जो है ये बनाते हैं पार्ट। तो इस पर आ जाते हैं। सबसे पहले ये ज़रूरी नहीं है कि मेरा जो मॉडल होगा वो बिल्कुल ऐसा ही हो, 100% ना सही तो 50-70% ऑलमोस्ट होगा। तो आ जाते हैं हमारे पास स्केच पे और इस प्लेन पे एक स्केच बनाएंगे। ठीक है, अब इसके बाद हम स्प्लाइन पे आ जाते हैं। और थोड़ा जूम आ जाते हैं। स्प्लाइन कमांड को यूज़ करते हुए इसको मैं कैरी ऑन कर रहा हूँ। वाला जो कोना है इसको भी थोड़ा हम राउंड कर लेते हैं। ठीक है, सेंटर पे मिडिल स्नैपिंग होगी और यहाँ पे हमने इसको बना के अब ट्रिम कर लेते हैं इस सेक्शन को। ठीक है, ताकि हमारा जो सेक्शन ये इस तरह राउंड हो गया। ठीक हो गया। और इसके अलावा ये वाला जो कोना है, ये कोना भी जो है हम थोड़ा राउंड कर लेते हैं। यहाँ पे सेलेक्ट करके फिर उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। ओके, रिफिट। अब एक और काम करेंगे हम कि जूम आउट आके हमारे स्केच को ये कंप्लीट सेलेक्ट कर लेते हैं हम, और उसके बाद इसको जो हम मिरर करेंगे। लेकिन एक और लाइन हमने यहाँ पे बनानी होगी मिरर कमांड यूज़ करने के लिए। ठीक हो गया, इसको सेलेक्ट किया और इसको हमने मिरर किया इस अब हमारे ये पार्ट जो है ये इस साइड भी बन चुका है। ओके कर लिया हमने। अब कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, इससे हमारे पास एक 3D ओरिएंटेशन व्यू आएगा। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह जो है हमारा पार्ट जो है वो अब एक्सट्रूड हो रहा है 3D में। इसके अलावा जो है वो इसको हम इस तरह जो है वो रोटेट करके देख सकते हैं। ठीक है, बैक की तरफ। तो उसके लिए हम स्केच करेंगे इस प्लेन पे, स्केच, और बेसिकली सिंपली यहाँ से हम रेफरेंसेस बनाएंगे। ये हमारे पास आर्क और इसके बाद ये एक और अलग हमारी लाइन, और जो भी हमारे इस तरह लाइंस होंगी वो हम बनाएंगे। और ये हमारी ये वाला भी आर्क आ गया। रिफिट ताकि हमने लाइन कमांड यूज़ करनी है ये वाली सिंपल, और स्नैप करते हुए इस कोने पे नीचे लेके आ जाना है इसको। शिफ्ट एंड क्यू आप इसको जो है ड्रैग कर सकते हो। ठीक है, शिफ्ट एंड क्यू बेसिकली मैं यूज़ कर रहा हूँ, वरना आपने मिडिल माउस बटन यूज़ करना है, क्योंकि मैं इस वक्त एक और सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ जो एक माउस का जो है वो सिम्युलेटर है। ठीक है,
जो हमारा ये आर्क बन रहा है, ठीक है, तो उस आर्क को जो है हम ट्रेस करेंगे स्प्लाइन कमांड के साथ, टेंजेंट के साथ यहाँ पे नीचे, ठीक है, और उसके साथ यहाँ पे इसे करिए। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल इस सर्कल के साथ जो वो अलाइंड है और रिफिट आ गए हम, और नीचे की तरफ हमारा ये वाला हिस्सा रह गया, तो इस पर भी हम सर्कल बना लेते हैं सिंपली, और उसके बाद यहाँ पे इसको कर लेते हैं ट्रिम। अभी हमारा हिस्सा हो गया कम्प्लीटली रेडी, और इसको हमने ओके प्रेस किया, बल्कि हम मिरर कर लेते हैं ताकि ये दूसरी साइड भी आ जाए, ठीक है। इस तरह बिल्कुल सेंटर पे हमने ये बना लिया, और इसको सेलेक्ट करते हुए हमने कर लिया मिरर, ओके प्रेस किया, कंट्रोल डी। अब हम इसको करना है सिंपली एक्सट्रूड। आप देख सकते हो कि ये हमारा पार्ट इस तरह जो है वो मज़ीद एक्सट्रूड भी हो सकता है, 130 या जितना भी आप चाहो, ओके प्रेस कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद में इसके फ्रंट पे जो है यहाँ पे हमारे पास जो है आप देख सकते हो कि डिफरेंट है, ये हमारे स्पैम्स मौजूद हैं, तो उसके लिए मैं इसके जो इसी तरह जो है वो एक ही हिस्से के 4-5 पार्ट्स बना लूँगा, ठीक है। आ जाते हैं उस पर। और एक्सट्रूड करेंगे हम, आप देख सकते हैं ये सरफेस इस तरह जो है वो बन रहा है सही, और जितनी डेप्थ में हमें चाहिए हम उतना उस पर लेके आ गए, और यहाँ पे हमने ये कट सेक्शन दिया, और आपको विजुलाइज कर सकते हो कि हमारा ये पार्ट यहाँ तक इसको कट कर लिया, ठीक हो गया। सेम हमने कुछ चीज़ें रिपीट करनी है, जैसे अब स्केच दोबारा से और इसको फ्रंट पे दोबारा से, ठीक। ड्रैग डाउन आ जाते हैं हम बिल्कुल छोटा सा, और स्प्लाइन कमांड की, और यहाँ पर आ गए, हमारा। अब हम इसको ओके प्रेस किया, कंट्रोल डी। अब इसको करेंगे एक्सट्रूड। अब हमें बेसिकली इसका कंप्लीट क्रॉस सेक्शन जो है वो यहाँ से कट कर देना, ताकि मैंने छोटा सा यहाँ पे आपको पता चले कि गैप मौजूद है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास हल्का सा गैप जो है, अब आप इजीली ऑन आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसको जो उस वे में क्लोज करके बाहर वाला हिस्सा सिंपली रिमूव करेंगे, कंट्रोल डी। और उसके बाद हमने ओके प्रेस किया, इसको एक्सट्रूड किया और डायरेक्शन चेंज की ये इस तरफ, और इसमें हमने ये सरफेस जो है वो सेलेक्ट करना होगा, क्यू को आके यहाँ पे सेलेक्ट किया, और हमने ये सरफेस यहाँ पे सेलेक्ट किया, मटेरियल रिमूव, और इसको हमने ओके प्रेस किया।
अब आप देख सकते हो ये वाला हिस्सा हमारा किस तरह ये बन चुका है। दिस इज़ वेरी मच ब्यूटीफुल आई थिंक, और अच्छा सा है, यहाँ पे एक शो दे रहा है हमारे पास। चलें आगे चलते हैं। हमारे पास इस पार्ट को डिज़ाइन करते हुए हम एक स्केच करेंगे यहाँ पे इस प्लेन पे। कार की बॉडी पे अब वर्किंग स्टार्ट होगी, ठीक है। तो थोड़ा सा जूम आउट आके शिफ्ट क्यू, ये हमारा एक फ्रंट तो आ गया। उसके बाद हमने जो है एक हिस्सा यहाँ पे बनाया जो हमारा जो है वो स्ट्रेट थोड़ा सा आके और इस तरफ जो है वो ऐसे जाएगा, ठीक है। और एक और हमने यहाँ पे एक लाइन बनानी है बिल्कुल सीध में यहाँ पे, और सर्किल बनाया यहाँ पे, और उसको यहाँ पे इसके साथ मर्ज किया। ये सर्किल थोड़ा सा बड़ा लग रहा है मुझे, तो इसको मैं उस हिसाब से बनाता हूँ। सर्किल मैंने यहाँ पे बनाया और आई होप कि भाई इतना ठीक है। तो मैंने इस लाइन को जो वो रिप्लेस किया इसके साथ। ये आई होप कि भाई यहाँ तक ठीक हो गया। मैंने यहाँ पे इसको जो ऐसे क्लिक किया, के बाद मैंने ट्रिम यूज़ की यहाँ पे। चले ये वाला ऐसा बाकी हो गया ट्रिम, और यहाँ पर मुझे लगा कि डेफिनेटली कुछ लाइंस बची होंगी। अच्छा यहाँ पर ये जो है वो सेगमेंट रिमूव हो रहा है। तो अगर हम बात करें कि भाई अगर ट्रिम की बात करें तो ये हिस्सा ट्रिम होना चाहिए, ठीक हो गया। और इसको जो है चले रिफिट आ जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। शिफ्ट और क्यू, सॉरी बल्कि शिफ्ट और क्यू इस तरह आ जाते हैं, जूम आउट आ जाते हैं थोड़ा, ठीक है। ये पार्ट हमारा यहाँ तक रेडी है, ठीक है। उसको थोड़ा सा हम जो है वो पीछे लेके जाते हैं। ट्रिम हमारा सेलेक्ट था इस वजह से हुआ इस तरह, तो थोड़ा सा पीछे लेके आ जाते हैं इस तरह यहाँ पर। चलिए यहाँ पर हमने इसको रखा, जूम आउट आ जाते हैं थोड़ा, और शिफ्ट और क्यू ड्रैग कर लेते हैं यहाँ पर। अब हमने कार की बॉडी पे जो है वो डायग्नोस करना है कि ये इस तरह आ रहा है, सही है। और उसके बाद फिर इसका दूसरा हिस्सा जो है वो इस तरफ बाहर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसको यहाँ तक लेके आ गए हम, और इस पॉइंट को भी यहाँ पे हमने थोड़ा स्लाइड किया, और यहाँ पे हमने इसको इस तरफ इस तरह रख लिया। लाइक स्ट्रेट यहाँ पे